अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जुवेद ब्लॉग्स। व्यूअर्स, ये देखें माशाल्लाह, ये हमारे कपास जिसको हम आज हैरो लगा रहे हैं। ये देखें, काफ़ी ज़बरदस्त सफाई हो रही है इसकी। ये देखें माशाल्लाह। इसको सिर्फ अभी एक पानी लगाया है। ये देखें, इसको पहले हाई में लगाना पड़ता है और स्पीड के साथ। ये देखें माशाल्लाह, ये रेजर से बेहतर है इसकी सफाई। ये देखें, ये जड़ों से भी गंद निकाल रहा है इसका। जड़ी बूटियाँ जो हैं सब ख़त्म हो रही हैं। ये है हमारा गाज़ी 2005 मॉडल। हमारी न्यू वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। उम्मीद करता हूँ आज आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।